आज तो मैं इसका सारे अंगूर खा जाऊंगी। वाह कितनी मजा आ रही है। अब इसको मैं फिर से पागल बनाती हूँ। ओए देख के नहीं चल सकता क्या? सॉरी मैडम। अच्छा ठीक, लेकिन कचरा लेके कहाँ जा रहे हो? कौन सा कचरा? ये तो अंगूर है। अरे मेरे अंगूर कहाँ गए? कहीं तुमने तो कुछ गड़बड़ नहीं करी? मेरा नाम न लगाना। अरे जो हुआ छोड़ो उसे। तुम एक काम करो ना, ये अचार ले लो और तरबूज मुझे दे दो। चाहो तो चख लो अचार को। अचार तो बढ़िया है तुम्हारा। अच्छा ये लो तरबूज। आज तो मजा आ गई। अचार के बदले इतना बड़ा तरबूज जो मिल गया। पर ये इतना हल्का क्यों है? अभी चेक करता हूँ। अरे ये तो एकदम खाली है। ये लड़की तो मुझे पागल बनाकर चली गई।